हेलो दोस्तों, अगर आपके पास भी ये डीसी मशीन है और ये बीप साउंड कर रहा है और लगातार बीप साउंड कर रहा है, ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप लोग क्या करिएगा। इसमें जो एक स्पीकर लगा हुआ था, ये देख रहे हैं, यही बीप साउंड लगातार दे रहा है और जो है एम्पियर ऑटोमेटिक ऐसे ले रहा था। तो मैंने इस साउंड को ही निकाल दिया और इसका शॉर्टिंग भी हट गया और अब बीपिंग भी नहीं कर रहा है। यहाँ पे मैं इसको लगा दे रहा हूँ और देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ये वायर भी लगा दिया और यहाँ से ऑन भी कर दिया है। आप देख सकते हैं बीप साउंड एकदम बंद हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा बीप साउंड आ रहा था, बहुत दिक्कत हो रहा था और स्वेटिंग भी हो रहा था। मुझे तो लगा कि नया बूट केबल लेना पड़ेगा, लेकिन हमारा प्रॉब्लम ये साउंड निकालने के बाद सॉल्व हो गया है। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। इसी तरह आप भी सॉल्व कर सकते हैं प्रॉब्लम।